गढ़ी मलेरा उर्दुमऊ ग्राम के नजदीक मड़ियन घाट पर हनुमान जी धाम पर चल रहे श्रीमद् भागवत कथा और यज्ञ का मंगलवार को समापन हो गया। अंतिम दिन विशाल भंडारा आयोजित किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे। इस धार्मिक आयोजन में मेला भी लगाया गया, जहां लोगों ने जमकर खरीदारी की। वहीं बच्चों ने मेले का आनंद उठाया। इस मौके पर राजनीतिक सामाजिक संगठन के लोगों ने आरती में शामिल होकर पूर्ण लाभ लिया। वहीं श्रद्धालुओं को खाना परोसकर जनसेवा का कदम उठाया। इस मौके पर जगपाल सिंह यादव, विनोद दीक्षित, हरगोविंद गुप्ता, भाजपा के जिला अध्यक्ष मलखान सिंह सहित कई समाजसेवी राजनीतिक संगठनों से जुड़े लोग एक साथ बैठकर प्रसाद ग्रहण किया। ये कार्यक्रम देर रात तक चलता रहा। वहीं बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं ने प्रसाद ग्रहण किया। इस यज्ञ में आज 7 दिन पहले श्रीमद् भागवत का पुराण की कथा होती रही और आज ये भंडारा हो रहा है। सुंदरकांड की वर्षगांठ एवं श्रीमद् भागवत कथा के उससे यज्ञ ही है, इसका रूप एक यज्ञ ने ले लिया है। ये हम अपने यहाँ जो मंदिर है उनकी बिल्कुल दरबार में आए हैं और आशीर्वाद लेने आए हैं कि जिस प्रोग्राम के तहत हम रोज़ समाज सेवा कर रहे हैं वो समाज सेवा हमारी सफल रहे। और यहाँ की जो समिति है उन्होंने हमको इनवाइट किया। कोई हमारा भाग्य है कि इतनी अच्छी जगह हमको सूचना मिली और मैंने यहाँ भंडारा ग्रहण किया और हर बार हर भंडारे में मैं शामिल रहूँगा और हमेशा सहयोगी रहूँगा। संदेश देना चाहेंगे कि जो शांति के साथ यहाँ सनातन धर्म के आगाह किया गया है या चल रहा है, इस सनातन धर्म में हिंदू समाज आस्था रखे और इस आस्था को लेके ऊपर वाले से आशीर्वाद लेता रहा। हनुमान जी के दिन मंगलवार का दिन है और एक यज्ञ हो रहा है जिसमें कि यहाँ के आसपास के लोग 8-7 गांव के लोग इकट्ठे हुए हैं अपनी एक आस्था के उसमें। इन आयोजनों से सिर्फ लोगों को एक धार्मिक भावना, आपस में प्यार मोहब्बत की भावना मिलती है ताकि हमें इकट्ठे रहना चाहिए, प्यार मोहब्बत करता रहना चाहिए। हनुमान पे आस्था होनी चाहिए और लोगों को सच्चे दिल से लोगों की सेवा करनी चाहिए। कोई धर्म का कोई भेदभाव नहीं है, कोई भी धर्म हो सभी को स्वागत है यहाँ पर। बड़ा